खुद को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरा राज क्या है। हरे कृष्णा गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे फिर से चैनल में। तो यार बहुत दिन के बाद राइड आ रही होगी आपको सभी को यार। पूरे यार 9-10वां दिन है आज का। अगर आज वीडियो ना डालूँ तो मैं ये क्या कर रहा है यार गाड़ी वाला, इसने तब से परेशान करके रखा मुझे। हाँ 9वां-10वां दिन है वीडियो ना डालने का यार। बहुत दिन से रुकी हुई थी वीडियो, इस वजह से यार। किस वजह से? ये जो आप इस समय ये व्यू देख रहे हैं और ये वॉइस सुन रहे हैं, गोप्रो का पूरा सेटअप की वजह से रुका था यार। मैं सोचा अब वीडियो तभी डालूंगा जब गोप्रो का पूरा सेटअप मेरे पे आ जाएगा और मैं फुल मोटो व्लॉगिंग करूंगा वॉइस के साथ। क्योंकि मेरे पे पहले जब मैंने लिया था ना, मैंने लिया था गोप्रो जो पड़ा था मुझे 27,000 का, और वो लेते ही ना मेरा पूरा बजट हिल गया। और उसके बाद मैंने ये क्या करा कि मैं थोड़ा दिन ना वेट करा। मैंने कहा यार मीडियम अमाउंट के बिना काम चल जाएगा, हो सकता है। लेकिन वॉइस यार बिल्कुल बेकार हो गई थी, विंड नॉइस इतना आ रहा था। मैंने कहा यार अगर गोप्रो ले ही लिया है तो यार 27,000 कर सकते हैं तो यार 7,000 क्यों ना। तो फिर मेरे को 6,500 का पड़ा मीडियम अमाउंट। जी हाँ, 6,500 का मीडियम अमाउंट पड़ा। उसके बाद मैंने एक मोनो का माइक लिया, तो मतलब कुल मिला के यार ये करते करते यार 35,000 का बजट लेके गया। ये बजट चले गया 35,000 का। लेकिन यार अब ये कुल मिला के गाड़ी मेरी सही है, अब सही चल रहा है। अब ये बताना कि वॉइस और व्यू आप लोगों को कैसा दिख रहा है, और इसमें कुछ ऐड करने की ज़रूरत है वो भी बता देना मुझे। और अपडेट करने की ज़रूरत है नहीं है, लेकिन ब्रेकिंग सही है गाड़ी की। अब पैशन एस्टेक की आप जो भी आप रिव्यू बोलेंगे वो मिल जाएंगे आपको। और परसों तो जा ही रहे हैं उत्तराखंड जा रहे हैं, तो भाई मेरे को लगता नहीं कि उसके बाद आपको कोई भी डाउट रहेगा इस गाड़ी को लेने में या नहीं लेने में। नहीं तो भाई उसके लिए यार चैनल सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि एक सब्सक्राइबर, मैं हमेशा बोलता हूँ, एक सब्सक्राइबर बढ़ता है तो इतना मोटिवेट होता हूँ मैं कि यार सोचता हूँ कि एक वीडियो और बनाएं। चलो रात के 3 बजे भी एक सब्सक्राइबर बढ़ता है ना, तो मैं उस समय सोचता है कि एक वीडियो और बनानी चाहिए मुझे भी। वॉइस कैसे आ रही है बता देना यार। कल रात को वीडियो बनाई थी मैंने यार, लेकिन वो डिलीट हो गई यार मेरे को। हाँ मैंने जैसे ही इसका SD कार्ड अपने PC पे लगाया, पता नहीं वीडियो कैसे डिलीट हो गई, मेरे को समझ ही नहीं आया। और कसम से आधे घंटे की मेहनत मेरी पूरी वेस्ट हो गई। अब सही हो गया मोबाइल, मतलब पूरा सेटअप क्लियर ही है, ज़्यादा कुछ है नहीं अब लेने के लिए। बस अब पेट्रोल भराओ और चलते रहो जहाँ आपकी डेस्टिनी हो। तो पहली जो राइड लगाएंगे ना, वो लगाएंगे अपनी सीधा उत्तराखंड की। छोटी मोटी राइड नहीं लगेगी भाई। वो उत्तराखंड के हम जाएंगे अल्मोड़ा ज़िले में, अल्मोड़ा, रानीखेत, यहाँ सब घूमते हुए आएंगे। और अपनी मेरे को लगता है नहीं कि उसके बाद से कुछ पैशन एस्टेक के लिए ऐसे कुछ मेरे को वीडियो बनानी पड़ेगी। फिर तो सिर्फ राइड होगी, जिस किसी को भी भाइयों को चाहिए इसी गाड़ी। तो गियर फर्स्ट आज पता है हम कहाँ जा रहे हैं? आज जा रहे हैं हम इस्कॉन टेम्पल। तो आपको थोड़े वहाँ के दर्शन कराएंगे। उसके बाद हम चलेंगे परसों उत्तराखंड। हम लेके आ रहे दिन, क्योंकि यार कहीं बड़ी राइड से पहले ना भगवान के मंदिर, उनसे परमिशन लेने ज़रूर जाना चाहिए। अब यहाँ से पहले मुझे मैं बहुत लेट कर रहा हूँ यार, करना नहीं चाहिए वैसे से। तो यार व्यू कैसा आ रहा है वो बता देना आप। कुछ और ऐड करना हो वो भी बता देना। कुछ और मेरे को इसमें इनपुट की ज़रूरत हो वो बता देना। और वीडियो कैसा लगे भाई वो कमेंट में ज़रूर बताना यार। और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। आज तो मैं बहुत जल्दी बोल रहा हूँ, क्योंकि यार इस समय तो है यार, इस समय तो यार ये व्यू के लिए ना तो 1 लाइक तो बनता है यार। तो हम जाएंगे इस्कॉन टेम्पल। आ गया है, बोर्ड में लिखा हुआ इस्कॉन टेम्पल, सीधा ही है सिटी सेंटर के पास। सिटी सेंटर से पहले पड़ता है। तो हम मिरर ठीक करते हैं। और भाई गाड़ी आ रही है बहुत नज़दीक से हमारी। और भाई ये देखिए सनसेट।
यहाँ तो रोज ही लाइट लगती है, यहाँ तो रोज के रोज लाइट लगती है। वो पहली राइड थी। और उसके बाद उत्तराखंड की एक राइड लगाएंगे हम बढ़िया सी। आप सबको दिखाएंगे वहाँ के व्यू, बाइक की परफॉर्मेंस और ब्ला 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 ब्ला। वहाँ दिखाएंगे आपको बाइक की व्यू, वहाँ आपको दिखाएंगे एकदम जेन्युइन व्यू और क्या बोलते हैं बाइक की परफॉर्मेंस। और वहाँ से हम पहले जाएंगे अपनी काशीपुर, वहाँ एक दिन स्टे करेंगे। उसके बाद दूसरे दिन निकलेंगे उत्तराखंड। नॉन स्टॉप राइड तो नहीं होगी है, लेकिन मज़ा ज़रूर आएगा आप सबको, इस बात की गारंटी है। और जिसको पैसे नष्ट का रिव्यू देखना भाई साहब, चैनल को सब्सक्राइब कर लो आज ही। और ये विनर इस्कॉन टेम्पल हमारे जस्ट सामने ही है। और यहीं पर पेट्रोल पंप भी है, आप देख सकते हैं। इस्कॉन टेम्पल यहाँ पर है, उसके नीचे पेट्रोल पंप। वाह मौज करती है। आज तो भराने की कोई ज़रूरत है ही नहीं, परसों भराएंगे। हल्का सा ब्रेक लगाते हैं, उसके बाद गाड़ी खुद एडजस्ट कर लेगी। तो आशा करता हूँ आज से पहले मेरी जो भी वीडियो मैंने बनाई हो उसको आप पसंद कर रहे हो। और जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हुए हैं यार भाई, अभी तक मेरी यूट्यूब में फैमिली हो चुकी है 234 की यार। अल्टीमेट है यार, बहुत अच्छा लगता है ऐसे यूट्यूब ऐसे। कहाँ एक टाइम पे मेरा एक था सब्सक्राइबर जो मैं खुद था, और आज 234 की फैमिली है, तो बहुत अच्छा लगता है यार। आप सब प्यार दिखा रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस्कॉन टेम्पल पहुंच चुके हैं और यहाँ पर अभी तो भीड़ है नहीं, लेकिन यार जल्दी हो जाएगी, तो उससे पहले मैं पार्किंग लगा देता हूँ। तो अपनी गाड़ी लग चुकी है यहाँ पर। अब दिखाते हैं आपको इस्कॉन टेम्पल के थोड़े व्यू। तो चलिए। तो भाई वहाँ कर रखी हमने अपनी बाइक पार्क, और कुछ इस तरीके से रखे हमने इस्कॉन टेम्पल। यहाँ आके ना एक बात है, भावना एकदम से बदल सा जाता है, मन एकदम शांत सा होने लगता है। और ये बात जरूर है कि अच्छा सा लगता है यार। तो जिंदगी जितनी भी परेशानी हो ना, एक बार में खत्म होने लगती है। तो भाई अब मैं बात जरा कम करता हूँ और आपको दिखाता हूँ आगे के व्यू।
तो फाइनली अपनी बाइक के पास पहुंच चुके हैं और हमें मिला ये प्रसाद। और ये सामने इस्कॉन है, इस्कॉन टेम्पल है, सामने इस्कॉन टेम्पल है, उसके जस्ट सामने लगते हैं ये एक तरह से वहाँ से तो प्रसाद या भंडारा। इसको भंडारा तो नहीं, इसकी ये है प्रसाद इस इस्कॉन का। खिचड़ी है जो काफ़ी बढ़िया है। आप टेस्ट ले नहीं, प्रसाद समझ के खाइए, पेट भरने के लिए। और उसको मैं खाता हूँ और फिर बाइक में इसको खाता हूँ, फिर घर को निकलते हैं और बाकी की बात फिर बाइक में करेंगे। और यार इससे ना महक बड़ी गजब आ रही है यार। राइट पे हम अब यहाँ से निकलते हैं अपने घर को। इस्कॉन टेम्पल पे श्री कृष्ण जी के दर्शन हो गए और काफ़ी अच्छा लगा यार आके। मैं अक्सर तो नहीं आता, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आता ही नहीं, पहली बार आ रहा हूँ। मैं यहाँ से 2-3 बार आ चुका हूँ अभी तक, जब से मुझे पता चला कि इतना अच्छा मंदिर है यार। मन शांत, मन हो गया फिर से चंगा, फिर से वाइब आ चुकी है पूरी पॉजिटिव। तो भाई अब चलते हैं घर को यार। अब निकल एक होता है ना, कभी कभी बंदा ना हारने लगता है। जब भी मेरे को लगता है ना कि अब कुछ नहीं हो पाएगा, तब मैं यहाँ आ जाता हूँ। यहाँ से निकलने के बाद लगता है कि अब कुछ ना कुछ तो होगा। तो भैया निकलते हैं अब यहाँ से। पहले देखते हैं अपने ट्रैफिक को, उसके बाद हम निकलते हैं। तो भैया चलो, काफ़ी टाइम लग गया मोड़ने में। तो अपना फ्लाईओवर वहाँ से पकड़ते हैं और फिर वहाँ से निकलते हैं घर को। फिर वहाँ से कुछ आपको दिखाते हैं नज़ारे, तो वीडियो में बने रहें। अब वीडियो आपको यही मिलने वाली है भाई। और वीडियो में कुछ कमी हो ना वॉइस की या व्यू की, वो आप मुझे ज़रूर बता दें। मैं उसको ठीक करने की 100% कोशिश करूँगा, अपने आप को और बेहतर करने की कोशिश करूँगा। जैसे मैंने पहले मैंने शुरू करा था फ़ोन पे। मैं पहले फ़ोन पे वीडियो बनाता था। मेरे जैसे सब्सक्राइबर गेन हुए, जिस दिन मेरे 200 सब्सक्राइबर हुए थे ना, उस दिन मैं लेने गया था GoPro। और जब मेरे ये अब यहाँ पर आ चुके, जैसे ना मेरे बढ़ते रहे सब्सक्राइबर, वैसे मैंने अपने आप को अब अपडेट करते रहा। अब तो मेरे पे पूरा ही सेटअप है, GoPro, मीडिया माउंट एंड माइक। ये 3 चीज़ की ज़रूरत होती है आपको एक मोटिव ब्लॉगर बनने की, जो आपको काफ़ी खर्चा करवाती है। खर्चा हमने कर दिया, अब देखते हैं इससे मैं कितने आगे तक जाता हूँ और आप मुझे कितने आगे तक ले जाते हैं यार। भाई चैनल यार, अगर कोई नया बंदा इस वीडियो को देख रहा है ना, कोई नया व्यूअर आया, तो भाई चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाएँ। और जो पहले से देख रहे हैं, जिनने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है, वो भाई ज़रूर कर ले, क्योंकि यार बहुत अच्छा लगता है कभी कभी यार। मेरा एक भी सब्सक्राइबर बढ़ता है ना, तो मुझे भाई बहुत अच्छा लगता है। मैं आपको सीरियसली बताऊँगा। तो यहाँ पे फ्लाई, ये भाई साहब
एक दिन हम भी ऐसी बाइक लेंगे यार, उसमें हम भी भगाएंगे, लेकिन अभी तो अपने से पैसा नष्ट होगा जो 60 से ऊपर जाती नहीं है यार। मैंने कल इतने गजब गजब व्यू आपके लिए रिकॉर्ड कर रहे थे ना यार, वो वीडियो डिलीट हो गया मेरे को यार, कसम से रात को नींद नहीं आई यार। एक तो वैसे ही मैं कितने कल आज को मिला के 10 दिन हो जाएंगे मैंने जब लास्ट यूट्यूब पे कोई वीडियो डाली थी। 10 दिन से कोई यूट्यूब पे वीडियो नहीं डाली। अब वेट मैंने किया है बस कि आप लोग बताएं मुझे कहाँ जाना चाहिए, वहाँ पर आप बता दीजिए मुझे कहाँ जाना चाहिए, उत्तराखंड या वृंदावन, ये दोनों में से मैं एक जगह जाऊँगा। तो आप लोग भी बता देना, जिन जिन को जहाँ घूम के आना हो वहाँ हम आपको बैठे बैठे घुमा देंगे, घर पे बैठे बैठे। मुझे ना ये देखो ये नंबर होगा यार, पता नहीं क्या इतना जलवा है। UK 16006 अमेजिंग नंबर यार, मज़ा आ गया नंबर भाई, बहुतों को प्यारा होता है। ये भाई साहब कहाँ जा रहे हैं हमारे, जाएंगे लेफ्ट जो हमको भाई बड़े आराम से चलानी पड़ती है ऐसी जगह भाई, क्योंकि मुझे फ्लाईओवर पे जाना है यार, फ्लाईओवर पे जाना था शिट। देखिए कोई नहीं भाई यार, ये भाई बंदे ने वो लगाया था GoPro, ये मोबाइल माउंट लगाया था, वही टूट गया। बताओ यार बस क्या बना रहे हो। एक मैंने भी लगाया है इसमें, लेकिन मैंने कभी मोबाइल लगाया तो नहीं है। मैं यार ये ना थोड़ा अच्छी क्वालिटी का लेना चाहता हूँ। मैंने उस बंदे का भी कुछ वैसी क्वालिटी का है नहीं यार, ठीक ही क्वालिटी का दिख रहा था उसको भी यार। इतना जैम मिलेगा मुझे पता नहीं था, मेरे को घर ही चले जाना था। लेकिन यार आप लोग को दिखाने भी तो थे नज़ारे, अब नज़ारे देख लिए होंगे आप लोगों ने। हम लोग को यहाँ से करना पड़ेगा मोहन नगर लेफ्ट, नोएडा 62, ये भी लेफ्ट दिखा रहा है। तो अर्जेंटली तब अर्जेंटली। तो बस अब यहाँ से अब ज़्यादा दूर है नहीं अपना घर। ऑफिस मेरा ऑफ हुआ था 5 बजे, अब कुछ बज चुके हैं 6:30। भैया सामने देख के चला लो, उनको ना दिख रही यार कि किसी को सामने, जहाँ मैं जा रहा हूँ सब आँख बंद कर दे रहे अपनी। GoPro में यार एक बात तो है यार, अब सही एकदम सही फिटिंग हो गई ना, एकदम सही तरह से फिट हो चुका है हेलमेट में, तो अब ज़्यादा डर नहीं लग रहा। वरना मुझे परसों तक डर था कि ये गिर ना जाए, अब मुझे लगता नहीं ये गिरेगा। पता नहीं मैं मेरे को कहीं और से ले जा बोलने के लिए बोल रहा था, लेकिन अब तो मैंने यहाँ से देखा ही है कि कहाँ है मेरा घर, कहाँ हूँ मैं। देखो अब सब चीज़ हो गई हम पे कंप्लीट है ना। बाइक आ गई है, फ़ोन का मैप के लिए मैंने एक मोबाइल वो लगा लिया स्टैंड, अब बाइक अब ले लिया GoPro। यार इस साल खर्चा तो बहुत हो गया, लेकिन यार जो भी है जैसा भी है ठीक है यार सब कुछ यार। तो भाई अभी इस ब्लॉग को यहीं ख़त्म करता हूँ मैं। यार वीडियो कैसा लगे भाई कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि मुझे और अगर
और कुछ ठीक करने की ज़रूरत हो ना और खुद को अपडेट करने की ज़रूरत हो वो बता देना, मैं ज़रूर अपना 101% उसको जो भी आप उसमें लिखेंगे ना अपने हाथ में है। तो दिस इज़ द मोमेंट, ये अपना तिरंगा, इसको देख के ना फील अलग सी आती है कसम से यार। चाहे कैमरा मैंने लगाया हो ना लगाया हो, मैं रोज़ रात को इसको देखते हुए निकलता हूँ यार, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, काफ़ी अच्छी वाइब आती है इसको देख के। और क्या बोलते हैं, तो भाई अब ये ब्लॉग को यहीं मैं एंड करता हूँ यार। वीडियो कैसा लगे भाई वीडियो कमेंट में ज़रूर बता देना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और आज का ब्लॉग, आज के ये मोटो व्लॉगिंग कैसी लगी हो विद गोप्रो विद माइक, उसके बारे में बता देना यार, क्योंकि यार बहुत मेहनत करा है आज। और कोई भी अगर आपको लगे कि हाँ यहाँ से कुछ सही करने की ज़रूरत है तो वो भी बता देना, हम वो भी ठीक करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो हरे कृष्णा, राधे राधे। जाम के साथ वीडियो को करते हैं एंड। और ये गियर तो भैया गियर तो गियर ही रहेगा अपना। थैंक यू सो मच।